बेटे ने भैया पैसे खुले बैटरी वाले कौन बैटरी वाले पड़ोसी वाले खुले यार 100 के खुले 100 के खुले 100 के खुले नहीं हो 100 के खुले नहीं है भाई Vivo. क्या तो नहीं कह रहे थे इसमें वो लगाओ क्या फिंगर। अरे तो फिंगर तो लगा रहे हैं हम हड्डी भी तो खराब हो रही है पेट पत्ता भी खराब हो रहा है साले का क्यों तो खराब है कहेंगे बोल देते बनाया नहीं वो हैं करे बाद में कहेगी हाँ जान करेगी भाई बाद में क्यों आदमी चिराएंगे बहुत करता है। लड़की ज्यादा चलाइन करती है भाई हाँ हाँ लड़की जैसे मनाई कर तो वो भी जानने वाली ताल्लुकात वाली लड़की है क्यों अरे बैटरी खराब है इसकी देखो ले ही नहीं रही है। हाँ बैटरी खराब है इसकी बैटरी खराब है बस वाली क्यों इसको खोलो चार हैं 850 फिर 7.5 का दिया। सही। 15 आइटम सही बोले में दे दिए दे रहे
नींद लगी रहती है। भीड़ माशाल्लाह लगी रहती है उसके ऊपर बहुत। सही है बंदा। ऐसे बंदा ठीक है, लेकिन रेट भी साले इसी साले कुत्ते ने खराब करे हैं, पागल ने। रेट भी इसी ने खराब करे हैं। 1200 रुपए का हमारे सामने बताया, 6 महीने गारंटी। हाँ 1000 रुपए में लगा दिया। हाँ 1000 में लगा दिया हुआ है ना। हाँ देख लो तुम ही। ये भी खोल लो। कुछ इन्होंने खराब किए हैं, कुछ जो दुकानदार, छोटे दुकानदार होते हैं उन्होंने। हाँ उनने भी बहुत खराब करे हैं। वो जो वहाँ बैठा हुआ है यहाँ कच्ची कॉलोनी में, कच्ची कॉलोनी वाले ने कुछ ज्यादा, कच्ची कॉलोनी वाले ने तो कुछ ज्यादा ही खराब कर रखे हैं। ऐसे करते हैं जैसे साले, बस पूछो मत। 800 रुपए 200 रुपए में रख के लगा रहे हैं साले कुत्ते। हाँ यानी मैं खुद ही ऐसे ही कर रहे हैं साले। 200 रुपए में साले फोल्डर दे के लग के लगा रहे हैं। जब भी तो उल्टा सीधा काम करते हैं क्यों? फिर उल्टा सीधा काम क्यों करते हैं? जब भी तो उल्टा सीधा काम करते हैं भाई। तुम सस्ता काम करवाओगे तो भाई बेकार तो होगा ही होगा। क्यों? जब भी तो ये लोकल ग्लू होगा, ये सब ठूस देते हैं उसी के अंदर, लोकल ग्लू लगा देते हैं भर के। कस्टमर की मोबाइल की मार लेने। दिखा रहा था, कस्टमर कह रहा है फोन टूट जाता है बार-बार, सही से चिपकाना, सही से और लगा देता पूरा ग्लू काट के। हाँ तो वो तो भाई, और क्या, वो लोग तो यही करते हैं भाई। जल्दी काम करने वाला भाई देखो ऐसे ही काम करेगा। क्यों? और क्या? ये सिम किसकी है? सेम पता नहीं। ये अपना बैग काट दे, हटा दे। नहीं यार, दूसरा लगा दे, है नहीं? हाँ ये तो है। ये सिम किसकी बोला? पता नहीं उसी की, उसमें डाल लो ना, उसमें डाल दो। देखो अपने ढक्कन में, हाँ उसमें डाल दो तो कहेगी तो फिर दे देना। क्यों? ऐसे तो दे नहीं सकते भाई। खोल लो यार, आगे फोन खोल लो। बस ये हटा लो पहले, गर्म हो रहा तो। पैनल इसका तो टूटा हुआ है। हाँ तो कोई बात नहीं, बेकार तो है ही, वो हटा दो, कोई दिक्कत नहीं, टूटा तो है ही। ये बैटरी खराब है इसके साले की। हाँ चिकचिकबाजी कर रहा था। नहीं तो पानी में गिरा हुआ, अलग अलग तरीके के होते हैं, कोई कैसा होता है कोई कैसा होता है। क्यों? कह रहे हो नहीं, क्या मतलब उन्हें? हाँ उन्हें उससे कोई मतलब थोड़ी ना है। वालेकुम अस्सलाम। पंडित बढ़िया है। रोजे के बाद मिल जाएगा, रोजे से पहले मिल लो। कमला लेके आइयो साले। ओए लाओ पैसे तो दो। सर में गिलास मार दूंगा, गिलास मार दूंगा तेरे सामने। कभी खिला भी दिया कर। कभी टोपी लगा के झूठ बोल बोला, कभी खिलाता नहीं मैं। रोजे से पहले रोज खिलाता, 2-3 रोज। अल्लाह तो बात कितना झूठ बोल। झूठ क्या बोल रहा हूँ, मैं खुद कह रहा हूँ। रोज खिलाता था तुम्हें ला के रोजे से पहले। रोज? और रोज खिला रहा था भाई कितना झूठ बोल रहा है तुम यार। बता रहे खिला दिया मैं कभी। 2 कमला लेके आइयो रोजे बाद, समझा? तो कह तो रहा हूँ मैं, चाल लूंगा। पैसे तो पैसे नहीं है, पैसे खुद नहीं है। किससे लूंगा मैं यार? साले कंगले बना रहता है। कितना आ रहा है ये। यही रहते नहीं वहाँ उधर ही रहते हैं, बिस्मा, सीतापुर बिस्मा। हाँ।
यार यूपी के तो हैं यहाँ पे सब, और क्या दिल्ली किससे चल रही है, क्यों? दिल्ली खाली हो जाती होगी जब सभी ईद पे जाते तो होंगे। और क्या, सही बात है। पता नहीं चलता। दिवाली और होली पे, दिवाली पे और ईद पे, दिवाली, हाँ, दिवाली पे इतने नहीं नहीं होते। दिवाली में भी जाते हैं ईद बहुत पे लोग, करते हैं। नहीं जाते हैं दिवाली में भी बहुत लोग जाते हैं। ईद पे तो बहुत, ईद पे तो जाते ही, ईद पे, मुहर्रम पे, बकरा ईद पे। हाँ, अपने यहाँ ईद पे भी मुस्लिम आदमी ज्यादा है। दिवाली पे भी बहुत बंदा जाता है यार, दिवाली पे बहुत लोग जाते हैं। यूपी के तो, यूपी के, एमपी के, यूपी के सबसे ज्यादा यहाँ पे भाई, यूपी और बिहार, क्यों? यूपी और बिहार सबसे ज्यादा लोग हैं। आज लगाएंगे उसके बाद। क्या? हाँ? तो हम कह रहे हैं आज लगाएंगे, उसके दोस्त के पास फोन आएगा नहीं। कौन? दोस्त अच्छा। गुजरात में है। हम्म। कल उसका भी तो फोन आया था, 2 फोन आए उसका अनस का, नदीम के भाई का, नदीम के भाई का, अनस का 2 फोन आए कल उसके। अच्छा। हाँ, फिर क्या उठा ही नहीं पाया मैं, हल्का हल्का कॉल मार रहा और ऐसी तरह से मिस कॉल का तुरंत कट जा रहा है, पता है, और दूसरी कॉल तो पता ही नहीं चली मेरे को। मैंने कहा हटा, बाद में जब आएगा उठाऊंगा, टाइम भी ज़्यादा हो रहा था, मैंने कहा क्या भी बात करूँगा इससे। कैसा वाला भैया फोन मेरा? ऐसा कुछ ही नहीं है, उससे पहले कि मैंने उठाया नहीं, बहुत बार करा है उसको फोन। नहीं बोला। हाँ वो सोच सकता है, ऐसा इंसान है, कुछ सोच सकता है, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं, उसे सोचना चाहिए नहीं, क्योंकि वो तो मेरी आदत जानता ही है भाई। हेलो, जैक लगा दो उसको, बेकार होगा पूरा। हैगी 10 की। कहाँ? गीता कॉलोनी। देखो। माइक पे छुपा लेते। बता दूंगा उसको बैटरी, क्यों गारंटी करा दिलाऊंगा मैं, 1 मिनट रुको। बादशाह साला चांद उधर में इतने टाइम भीड़ हो।
कहाँ के पास? निकलना मुश्किल है। क्यों? भीड़ बहुत हो गई, ऑटो वाले भी घुसते आने बीच में। चांद की तरफ या उधर? नहीं, यहाँ हम कह रहे 4 नंबर। 4 नंबर, हाँ उस टाइम हाँ बहुत भीड़ रहती है। अच्छा हाँ, तुम बोल रहे वास्ते करने गए हो, है भीड़ भीड़ बहुत भीड़ रहती है। उससे कह देंगे आएगी तो ये फोन रखा हुआ है, क्यों वो चाहिए तो ले लो, हाँ। क्यों? बैटरी डाउन हो जाती है। तो बताए ही उन्होंने फोन किया। यहाँ फोन मिल जाएंगे सही, वहाँ नहीं मिलेंगे। हाँ ये तो है, सस्ते भी मिल जाएंगे यहाँ। क्यों? वही तो दुकान पर आते थे, हम लेने ही नहीं देते थे भाई साहब। पहले ही मना करते थे। क्या? क्यों? आने फोन लेते ही नहीं। बिल डब्बे वाला है तो ले सकते हो, क्यों? जानने वाला है, बिल डब्बे वाला है तो ले सकते हो, क्यों? और उनका भैया मोबाइल बेचते हैं, बाल बेचते? मोबाइल सेकंड नए? हमारा भी हमसे पैसे ले लिए थे, लेके भी नहीं दिया। मतलब हमारे फोन के लिए हमने मंगाया दिए। अच्छा मंगा देना, फिर हाँ पैसे दे तो मंगा देंगे। कौन सा मॉडल बताया है? T3X फिर Vivo का फिर लाए नहीं थे, फिर कैसे ले ली वापसी है? हमने मंगा दूसरी जगह ये T3X तुम्हारा T3X से वाला Vivo T3X 4G या 5G होता है? 5G। हाँ रोज कह रहे थे, कल 3-4 दिन तो बताते रहे। टाल रहा होगा वहाँ, टहला रहा होगा। हमें दे दो पैसे। पंडित कितना होगा वो? पंडित पानी भरने आया देखो। पंडित कितना होगा साला, इतने गांव का ही होगा वो। ब्रदर क्या किसकी नवा होगा पंडित कितना? पूछ लियो गए वो तो नहीं था फकीर जो मिक्स वाले होते हैं, फकीर किसी भी बिरादरी में भाई बन जाते हैं। तो नवे और फकीर एक ही जैसे होते हैं। नहीं और जो होते हैं वो फकीर तो तुम तो किसी में भी भाई बन जाते हो, जुलाहे हो कसाई हो दादा को सब में तो भाई बन जाते हो, तो फकीरों में बैठ जाते हो। साले आओ तुम नमाज पढ़ो। हाँ नवा है। हाँ वो तो है ही, नवा है साला, बहुत तेज है ये। अंसारी को जलाया गया तो है। ये नवा है साला, बहुत नब्बे साले बहुत आरामी होते हैं, फकीर के तो बहुत तेज होते हैं। हाँ फकीरों ने शाह लगा लिया अपनी बिरादरी, देखो फकीर पहले फकीर तो थे, इन्होंने शाह लगा ली, जुलाओं ने अंसारी लगा ली। अरे तुम्हारी सालो, इन्होंने सलमानी लगा, वो ने सलमानी लगा ली। अरे तुम्हारी तो बाल पोल के साले गुट्टम गुट्टा दे दो इनके है। वो गांव से जितने भी हैं पैसे, वो गांव की जमीन बेच बेच के आ रहे हैं दिल्ली में। और देखो इन्हें कोई बिरादरी नहीं मिली, तो कौन सी बिरादरी लगा रहे? पठान, हम पठान, हम खान साहब है, हम खान साहब है, हम मैंने खुद देखा है। देख हैं जुलाए अंसारी और नौवे है और खान साहब लगाए देते हैं। हाँ अबे उनकी आइडिया पे खान साहब है। अबे मैंने के साले तब मारूंगा तुम्हारी हंसी कम तेजी सालो। हाँ बताएंगे खान साहब है सालो।
हमने देखा है। हाँ वही तो, अब लगाओ, पैक करो जल्दी से। बाबा दुकान की देखी है? हाँ, ऐसे खोल के डाली थाली में, मुझे लग रहा है किसी ने नहीं ली है, कई किसी ने साल नहीं रात ली। तो मैंने खुली देखी है। हाँ किसी ने नहीं ली है, ऐसी खोल के डाली है। अब वो तो फट गया बीच से, क्या वो तो वो तो फटेगा ही फटेगा। पंखे वाला जहाँ पे पंखा मैंने तो लगा। लाइटें तक निकाल ली थी, खींच ली थी इसमें से। और क्या? हाँ ये सामने जो लगाओ लकड़ी का, ये भी मेरा लगा हुआ है। हाँ लगा हुआ है अभी। हाँ देखो अब मजबूत है, फट्टा बोल दी। अरे ले, मेरे को चाहिए यार, मैं सोच रहा हूँ निकाल लूँ। निकाल तो लूँ, लेकिन लगाएंगे कहाँ? लगाने के लिए शीशा हटाना पड़ेगा। क्या मतलब? अच्छा बैटरी लगी ना। वाह क्या एक्टिंग करता है। अरे वीवो क्या आ रहा है, खाली बंद हो रहा है, वीवो आ रहा है। सही है। ये पैक कर दो बस। बच्चे का ही फोन कर देना इसको। ये वाला फोन पैक कर देना यार, है ना? दो दिन बाद ये कल मोटे का इसका हाँ फोन इसका पैक। वो देना, पैक करके रख देना। हाँ इसका फोन दे देंगे पैक करके। 1000 रुपये दे गया था, 500 रुपये पहले इसके फोन देंगे, और फिर पाउंड फोल्ड लगे 500 देंगे साले। इसको टेम्पर लगा देना यार, आओगे तो, लेकिन इसको मिलेगा ही नहीं। आयरन का ध्यान रखा करो, क्योंकि इसका पता नहीं चलता ही क्यों खुला रहता है। चलो यार टाइम हो गया, सिस्टम खोल लिया तो पता लग गया, मैं घड़ी नहीं देखता मैं तो। कसर के बाद टाइम नहीं पता चलता। हाँ सही बात, पता नहीं चलता था।
यार इस फोन को चलाता रहूं, मेरा फोन कस्टमर को लग जाएगा तो मैं भेज दूंगा। तो पता है क्यों ये भी रखा हुआ है यार एक, क्यों इसमें सिम डालूंगा ये चला लूंगा, क्यों सैमसंग रखा है, सैमसंग वाले को फिर नहीं बेचूंगा ना, कैमरे के लिए रख लूंगा, सैमसंग वाले को चला लूंगा, क्यों ये वीडियो बनाने के लिए रख लूंगा, सही रहेगा नहीं और क्या। सैमसंग वाला कितने सैमसंग वाले को भेज देंगे, दूसरा ले लेंगे, क्यों वीडियो तो अच्छी बन रही है उससे। वो भी बच्चे वहाँ भेज दी तुमने। देखो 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 सही नहीं है, क्यों हो गया नहीं हुआ दे देना तो बताइए तो लगा मैंने तो याद ही लगा था आप इसका पैनल लेना है। मैंने लगाओ उसको फटाफट, चलो चार्जिंग पे लगा देना। ये ऐसी का ही पेज लगाए सारे, एक तो ये रखो पेज नहीं क्या, लगाओ वाइट वाला फटाफट, चलो ये रहा, ग्लो ये रहा, अरे गुलो नहीं पैनल, तो ग्लो बीवा है तो साले पैनल लेना, क्या टाइम बहुत लगता है ना। लगा लेना। हाँ हाँ यार ढक्कन वाला चाहिए, ढक्कन खोलो तुरंत झाके लगा पैक करो। कम करने के लिए कह रहा था मैंने भाई, 150 से कम नहीं, 130 लेना। मैंने कहा नहीं भाई काम ओरिजिनल होगा तो पैसे कम नहीं होंगे। कह रहा अच्छा चलो ठीक है ओरिजिनल लगाना। मैंने कहा हाँ ओरिजिनल लगा देंगे यार, क्यों भाई।